जय जय सिया राम, जय जय हनुमान, मंगल करुणाम भव्य नाम। बोलो प्रेम से श्री हनुमान जी महाराज की जय। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोष में रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। रामा अस विवेक जब दे विधाता सिया रामा, राम तब तजि दोष गुनहि मनोरथ सिया रामा। राम काल सुभाव करम बरे आई सिया रामा, राम भले प्रगति बस चूकई भलाई सिया रामा। विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। रामा सो सुधारि हरि जन जिमिले ही सिया रामा, राम दल दुख दोष विमल जसु देहि सिया रामा। राम खलऊ करई भल पाए सुसंगु सिया रामा, राम मिटई न मिलन सुभाव अभंगु सिया रामा। भगवान के भक्त जैसे इस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग ना होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। राम लख सुबेसु जग बंचक जेउ सिया रामा, राम वेसु प्रताप पूजियहि तेउ सिया रामा। राम उघरहि अंत न हो निबाहु सिया रामा, राम काल निज में रावण राहु सिया रामा। जो वेशधारी ठग हैं, उन्हें भी अच्छा साधु सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूछता है, परंतु एक ना एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभता, जैसे काल नेमी रावण और राहु का हाल हुआ। रामा की हूँ कुबेसु साधु सन मानु सिया रामा, राम जिम जग जामवंत हनुमानु सिया रामा। राम हानि कुसंग सुसंगति लाहु सिया रामा, राम लोकहु वेद विविध सब काहु सिया रामा। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है। जैसे जगत में जामवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। राम गगन चढ़ई रज पवन प्रसंग सिया रामा, राम की चहि मिलई नीच जल संग सिया रामा। राम साधु असाधु सदन सुख सारी सिया रामा, राम सुमिरहि राम देहि गन गाहि सिया रामा। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाता है। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमिरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिनकर गालियां देते हैं। रामा धूम कुसंगति कारिख होई सिया रामा, रामा लिखें पुराण मंजु मस्त सोई सिया रामा। राम सोई जल अनल अनल संघत सिया रामा, राम होई जलद जग जीवन दाता सिया रामा। कुसंग के कारण धुआं कालिक कहलाता है, वहीं धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है, और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह
ग्रह भेषज जल पवन पट, पाई कुजोग सुजोग, होई कुबस्तु सुबस्तु जग लखई, सुलक्षण लखई सुलक्षण लोग, सम प्रकाश तम पाख दुहूँ, नाम भेद विद की सस शोषक पोषक सुमझे, जग जस अप जस दीन, जड़ चेतन जग जीव जत, सकल राम मैं जा बंदौ सबके पद कमल, सदा जोर जुग पा देव दनुज नर नाग खग, प्रेत पितर गंधर बंदौ किन्नर रजनीचर, कृपा करऊँ अब सर्व लखन सिया रामचंद्र। शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम, जय जय हनुमान, मंगल करणाम भव्य नाम। बोलो प्रेम से श्री हनुमान जी महाराज की जय। ग्रह, औषधि, जल, वायु और वस्त्र, ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर और विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला और दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राम में जानकर मैं उन सब के चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देवता, दैत्य, मनुष्य, नाग, पक्षी, प्रेत, पितर, गंधर्व, किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,00,000 जाति जीव जल थल नभ वासी, सिये राम मैं सब जग जानी, करऊँ प्रणाम जोर जुग पान। जानि कृपा कर किंकर मोहु, सब मिल करऊँ छाड़ छल छो, निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही, तातें बिनय करऊँ सब पाय। करन चहऊँ रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोर चरित अवगा, सूझ न एकऊँ अंग उपाऊ, मन मति रंक मनोरथ राव। मति अति नीच ऊंच रुचि आछी, चहे अमी जग जूरई न छाछी, छमे हैं सज्जन मोर ढिठाई, सुने हैं बाल बचन मन लाय। जो बालक कह तो तरि बाता, सुनय मुदित मन पितु अरु माता। हंसी हैं कूर कुटिल को बिचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। निज कबेत कहीं लाग ननी का, सरस हो अथवा अति फीक। जे पर भनत सुनत हर शाही, ते बर पुरुष बहुत जगना। जग बहु नर सर सम भाई, जे निज बाड़ बढ़ई जल पाय। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देख पूर्व बाड़ई जो। भाग छोट अभिलाषु बड़, करऊँ एक विश्वास। पे हैं सुख सुन सोजन, सब खल करहीं उपहास। लखन सिया रामचंद्र। शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम, जय जय हनुमान, मंगल करणाम भव्य नाम। बोलो प्रेम से श्री हनुमान जी महाराज की जय। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वदज, अखंडज, उभिदज, जरायुज जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सबसे भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीता राम मैं जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ
मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपनी बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। उसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा हैं। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी ठिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर, कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही पराये लगते हैं, हंसेंगे। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसी अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरों की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं हैं। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक विरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। खल सर होई खल परिहास होई हित मोरा, काक कहीं कल कंठ कठोरा। हंस ही बकदा दुर्चात कही, हंस ही मलिन खल बिमल बत कही। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कोय तो कठोर भी कहा करते हैं। जैसे बगुले को हंस को और मेढक को पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कबित रसिक ना राम पद ने हूँ, तिन कहूँ सुखद हास रस एहूँ। भाषा भनित भोर मत मोरी, हंसे बेजोग हंसे नहीं खोरी। जो ना तो कविता के रसिक हैं और ना जिनका श्री राम जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही हैं। हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं है। प्रभु पद प्रीत ना समझीनी की, तिनहि कथा सुने लागी फीकी। हरि हर पद रते मत ना कुत्र की, तिन कहूँ मधुर कथा रघुवर की। जिन्हें ना तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और ना अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि भगवान विष्णु और हरिहर भगवान शिव के चरणों में प्रीति है और जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हरिहर में भेद की और ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। राम भगत भूषित जी जानी, सुने हैं सो जन सराही सुबानी।
कभी न हो नहीं बचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्याहीनु। सज्जनगण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ, ना वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं और सब विद्याओं से रहित हूँ। आखर अर्थ अलंकृति नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना, भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण विविध प्रकारा, कवित विवेक एक नहीं मोरे,